एकदम बढ़िया लग रहा है यार। ये मैसेज कौन कर रहा है? वाह क्या अब बात, देखा पूरा, क्या बात है भाई। ये देख रही है, क्या अब देखा बढ़िया, क्या एक नंबर। वाह अमेजिंग भाई। वेट भी काफ़ी भारी है ना, हाँ हाँ। लगभग 1.5 किलो के लिबड़े में लग रहा है, 1.5 पौने 2 किलो के लिबड़े में यार। काफ़ी अच्छा है यार, काफ़ी भारी हो रहा है इसमें भाई। अंदर से भी एक नंबर है। डीपी कलर लगा हुआ भाई, देखिए ये डीपी कलर लग लेगा तब इसकी आवाज़ भी बढ़ेगी। देखिए भाई ये सारा हमारा कम्प्लीटली आया है सामान। अब इसको हम पूरा कम्प्लीटली जॉइंट करके दिखाते हैं आपको। चलिए भाई ठीक है। ये भाई देखिए ये हमारा कम्प्लीटली हो गया है। देखिए भाई कितना शानदार लग रहा है भाई, कितना मस्त लग रहा है। देखिए भाई एक्रोफोबिक एकदम झकास भाई। पैसों को देख के तो काफ़ी वेस्ट है यार, काफ़ी वेस्ट है यार, अच्छा लग रहा है यार। चलिए भाई अब इसको